आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में जहां जाना तो दूर, इसका नाम सुनते ही लोग डरते हैं। दरअसल कांगो जंगल दुनिया के दूसरा सबसे खतरनाक और बड़े जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि इसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 8 देश समा सकते हैं। ये जंगल लगभग 37 लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है और इसके साथ इस जंगल में 10,000 से भी अधिक पेड़ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं। ये जंगल क्षेत्रफल में जितना बड़ा है उतना ही डरावना और खतरनाक भी है, क्योंकि वहां 5,000 तरह के स्तनधारी जीव और 1,000 तरह के खतरनाक पक्षी और 300 अजीबोगरीब विशाल जानवरों की प्रजातियां पाई जाती हैं। और इस जंगल पर ऐसे खतरनाक और भयानक जीव भी पाए जाते हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। वैसे क्या आप इस जंगल में घूमना चाहेंगे? कमेंट करके जरूर बताना।